पता नहीं वो कैसी होगी। अरे डरो नहीं रिंकी, हम सब साथ हैं ना। सभी जानवर घंटों से ढूंढते रहे और रिंकी के दिल से उसके लिए यही दुआएं निकलती रहीं कि वो सही सलामत उन्हें मिल जाए। आधे जंगल में घुसने के बाद जो उन लोगों ने देखा, उनका दिल दहल उठा। मीनू बेटी! उन्होंने देखा कि मीनू चिड़िया एक पिंजरे में बंद है और उसके बाहर उसकी रखवाली में एक बाज बैठा है। अरे, ये इतनी बड़ी मंडली यहाँ कहाँ से आ गई? बाज, मेरी बेटी को छोड़ दो। आगे मत बढ़ना, वरना एक ही मुंह में इस चिड़िया को अपना निवाला बना लूंगा।